نحمده ونصلي على رسوله الكريم اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبق نمبر 120 آیت 84 سے 101 لیسن 120 آیت 84-101 وَإِلَى مَدْيَنَ أَخَاهُمْ شُعَيْبًا اور مدین کی طرف ان کے بھائی شعیب علیہ السلام کو بھیجا یعنی پیغمبر بنا کر. مدین عربوں کا ایک قبیلہ تھا حجاز اور شام کے درمیان. قَالَ يَا قَوْمِ اعْبُدُوا اللَّهَ انہوں نے کہا اے میری قوم اللہ کی عبادت کرو. مَا لَكُم مِّن إِلَٰهٍ غَيْرُهُ تمہارے لیے اس کے سوا کوئی الہ نہیں وہی تمہارا معبود ہے اس نے تمہیں اپنی عبادت کے لیے پیدا کیا ہے لہٰذا اسی کی عبادت کرو. وَلَا تَنْقُسُ الْمِكْيَالَ وَالْمِيزَانَ اور ناپ اور تول میں کمی نہ کرو. وَلَا تَنْقُسُ تَنْقُسُ کا لفظ نقص سے ہے نقص کہتے ہیں کمی کو. المکیال مکیال کاف یا لام سے ہے کیل اسم آلہ غلہ ناپنے کا پیمانہ یعنی جب تم ناپ کر کسی کو کوئی چیز دو تو اس میں کمی نہ کرو اسے پورا پورا بھر کے دو. کچھ چیزیں تو تولی جاتی ہیں کچھ ناپی جاتی ہیں جسے دودھ ناپا جاتا ہے اسی طرح بعض اوقات غلہ بھی ناپا جاتا ہے تولا بھی جاتا ہے لیکن ناپا بھی جاتا ہے. والمیزانہ اور میزان یعنی تول ترازو ترازو بھی درست رکھو کیونکہ یہ تجارت پیشہ لوگ تھے تو لوگوں کے ساتھ ان کا لین دین ہوتا اور اس میں یہ کمی کیا کرتے تھے یعنی ان کی تجارت دھوکے پر مبنی تھی لوگوں کو ان کا حق پورا نہ دیتے تھے. تو شعیب علیہ السلام نے آ کر انہیں اس چیز کی تاکید کی. انی اراکم بخیرن بے شک میں تم کو خیر پر دیکھتا ہوں یعنی اچھے حال میں دیکھتا ہوں یعنی اچھے بھلے کھاتے پیتے ہو سب کچھ ہے تمہارے پاس تمہیں کیا ضرورت ہے کہ غلط طریقے سے اپنی آمدنی میں اضافہ کرو. وَإِنِّي أَخَافُ عَلَيْكُمْ عَذَابَ يَوْمٍ مُحِيطٍ اور بے شک میں تمہارے بارے میں اس دن کے عذاب سے ڈرتا ہوں جو گھیر لینے والا ہے محیط احاطہ کرنے والا جو مجرم کو ہر طرف سے سراؤنڈ کر لے گا اور سب لوگ اس کے گھیرے میں آ جائیں گے یعنی اپنے اچھے حال کو برے حال سے نہ بدلو. اللہ نے تمہیں نعمتیں دے رکھی ہیں رزق کا سامان دے رکھا ہے اس کی قدر کرو اور انفیئر مینز استعمال نہ کرو ورنہ تمہیں قیامت کے دن سخت سزا کا سامنا ہوگا جب تم کہیں بھی بھاگ کر نہ جا سکو گے. وَيَا قَوْمِ اور اے میری قوم اَوْفُ الْمِكْيَالَ وَالْمِيزَانَ بِالْقِسْطِ پورا پورا دو ناپ اور تول کو انصاف کے ساتھ یعنی پیمانے پورے تولو پورے بھرو پوری طرح وفا کرو. وَلَا تَبْخَسُ النَّاسَ أَشْيَاءَهُمْ اور لوگوں کو ان کی چیزیں کم کر کے نہ دو. اس میں ناپ اور تول کی بات تو ہو گئی پھر اس پر مزید ایک تیسری چیز بھی ہے کہ لوگوں کو ان کی چیزیں کم نہ دو. اب ان چیزوں میں کیا چیزیں شامل ہیں؟ ایک تو وہ جو گن کر دی جاتی ہیں. آپ دیکھیں کہ جب بھی ٹریڈ ہوتی ہے تو تین طرح سے ایکسچینج ہوتا ہے یا تو چیز کو تولا جاتا ہے یا ناپا جاتا ہے یا گنا جاتا ہے. تو جو چیزیں گن کے دی جاتی ہیں ان میں بھی کمی نہ کرو یعنی گنتی پوری کرو ان کی. اسی طرح اس کا ایک مفہوم یہ بھی لیا گیا ہے کہ لوگوں کو ان کے حقوق پورے دو حق میں کمی نہ کرو یعنی جس کا تم پر احسان ہے یا جس کا تم پر حق ہے جیسے والدین ہیں بڑے ہیں ان کو عزت دو احترام دو. جو تم میں عمر میں بڑے ہیں ان کی عزت کرو. اسی طرح والدین اور اولاد کے حقوق ہیں باہم اگر والدین کے حقوق ہیں تو اولاد کے بھی کچھ حقوق ہیں. والدین پر ذمہ داری ہے کہ وہ ان کے حق میں کمی نہ کرے یہ سوچ کر کہ ہم تو بڑے ہیں یا ماں باپ ہیں اس لیے ہم سے پوچھ نہیں ہوگی. اسی طرح شوہر اور بیوی کے ایک دوسرے کے اوپر جو حقوق اور فرائض ہیں ان کو صحیح طرح ادا کرو اور ان میں کمی نہ کرو کیونکہ ایک پورا مزاج بن جاتا ہے
उसके मिजाज में खयानत आती है, जब उसकी नफ्सियात के अंदर या उसकी पर्सनैलिटी में ये कैरेक्टरिस्टिक आ जाती है, तो फिर वो हर जगह ही नजर आने लगती, चाहे वो फिर नाप और तोल का मामला हो या फिर हुकूक अदा करने का मामला हो। और ये भी दरअसल एक तरह से खुदगर्जी और बुखल का नतीजा होता है। जब इंसान सिर्फ अपने लिए खैर चाहता है, सिर्फ अपना ही फायदा देखता है, तो फिर उस सूरत में दूसरों के हुकूक मार देता है, और फिर बसा औकात वो सिर्फ अपनी जात नहीं, अपनी मिल्लत और कौम और दीन सब कुछ बेच डालता है उसकी खातिर, क्योंकि वो जाती फायदों के पीछे भागता है। वलाता सौफिल अर्द मुफ्सिदीन, और जमीन में मुफ्सिद बन के मत फिरो। तासव का लफ्ज जो है आईन या ता से है, सख्त फसाद पैदा करना। वलाता सौफिल अर्द मुफ्सिदीन, मुफ्सिदीन का मतलब है फसाद करने वाले, यानी जमीन में चलो फिरो, तिजारत करो, लेन देन करो, खाओ पियो, लेकिन फसाद ना करो। बकियतुल्लाह खैरुल्लकुम, बकियतुल्लाह अल्लाह की बचत, बकिया कहते हैं सेविंग को, यानी वो सेविंग जो अल्लाह दे रहा है तुमको, तुम्हारे माल तिजारत में जो जायज नफा है, जिसको अल्लाह ने तुम्हारे लिए हलाल किया है, खैरुल्लकुम वो तुम्हारे हक में ज्यादा अच्छा है, इन कुंतुम मुमिनीन अगर तुम मोमिन हो। वमा अना अलैकुम बिहफीज, और मैं तुम पर निगरान नहीं हूँ, यानी मुझे तबलीग की जिम्मेदारी तो दी गई है, लेकिन निगरान बनाकर नहीं भेजा गया कि मैं तुम्हारे अमाल की निगरानी करूँ कि तुम कैसे तोलते हो, कैसे गिनते हो, क्या कर रहे हो, ये तो तुम्हें खुद ही अपना हिसाब करना होगा। या ये कि मैं पैगाम पहुंचाने वाला तो हूँ, लेकिन अगर तुम गलत काम करो तो उस पर जजा सजा देने वाला नहीं। तो यहाँ शुएब अलैहिस्सलाम की बात अभी कंटिन्यू कर रही है। अगर आप इस पर गौर करें तो पहली आयत में इबादत का हुक्म है, फिर नाप तोल में कमी से मना किया गया, फिर उसी बात को दूसरे अंदाज में दोहराया गया कि नाप तोल को पूरा पूरा अदा करो और लोगों के हुकूक में कमी ना करो, जमीन में फसाद ना करो, और अल्लाह की तरफ से जो रिस्क तुम्हारे लिए मुकर्रर है हलाल तरीके से, उसी पर कनात करो अगर तुम मोमिन हो। इससे एक बात ये भी पता चलती है कि ये कौम ईमान का दावा करती थी कि हम मोमिन लोग हैं, जैसे आजकल बहुत से मुसलमान ईमान का दावा करते हैं और मोमिन मुस्लिम होते हुए ये सारे काम करते हैं जो कौम शुएब के अंदर। तो यहाँ इस कौम को भी उनके ईमान की तरफ तवज्जो दिलाकर, उनके ईमान की बात करके उन्हें जगाया जा रहा है, अगर वाकई तुम मोमिन हो तो फिर तुम्हें ऐसी हरकतें नहीं करनी चाहिए, बल्कि अल्लाह के दिए हुए पर कनात करनी चाहिए। कुरान मजीद की एक और आयत में आता है, कुल ला यस्तविल खबीसु वत्तय्यिब, कह दीजिए नापाक और पाक बराबर नहीं होते। वलौ अअजबक कसरतुल खबीस, खा तुम्हें खबीस की कसरत कितनी भली क्यों ना लगे। हलाल रिस्क अगर थोड़ा ही क्यों ना हो, वो कहीं ज्यादा बाबरकत होता है, कहीं ज्यादा फायदेमंद होता है बनिस्बत उसके जो हराम तरीके से हासिल किया हुआ हो, खा वो कितना ही ज्यादा क्यों ना हो। वो कसरत बजाहिर तो बड़ी खुशनुमा लगती है, वो गिनती में अच्छी लगती है, वो देखने में अच्छी लगती है, या उसके वक्ती जाहिरी असरात जो होते हैं वो अच्छे लगते हैं, लेकिन हकीकत यह है कि वो हकीकी मानों में फायदा नहीं देती, क्योंकि जब इंसान के पास दौलत ज्यादा आती है तो उसके साथ बहुत सी खराबियां भी आ जाती है। बाज़ोकत इंसान के अंदर तकब्बुर और गुरूर आ जाता है और इंसान दूसरों को हकीक समझने लगता है, कभी उसे अपनी जात पर बड़ा मान होने लगता है कि मैं बहुत काबिल हूं, सब कुछ मेरा अपना किया हुआ है, या मैं दूसरों के मुकाबले में बहुत बेहतर हूं कि मुझे नवाजा किया है और दूसरों को नहीं नवाजा गया, अगर मैं खराब इंसान होता तो मुझे क्यों मिलता। जब इंसान को दुनिया मिलने लगती है तो वो अपने आप अज्यूम करने लगता है कि वो दूसरों के मुकाबले में बहुत अच्छा इंसान है, तभी तो उस पर इतनी रहमतों की बारिश हो रही है।
चाहे वो जो कुछ हासिल हो रहा है वो गलत तरीकों से हासिल क्यों ना हो रहा हो। फिर इसी तरह कुछ और खराबियां भी होती कि इंसान अल्लाह से गाफिल हो जाता है। दौलत एक बहुत बड़ा फितना है। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी उम्मत को दौलत के फितने से खबरदार किया था। यानी आपको अपनी उम्मत के बारे में शिर्क से इतना डर नहीं था जितना दौलत के बिगाड़ से डर था। फिर इसी तरह आप देखिए कि बसा औकात दौलत की वजह से इंसान शुक्र अदा करना भूल जाता है। अमूमन जब थोड़ा होता है और थोड़ा थोड़ा मिलता है तो इंसान जो भी मिलता है उस पर कदरदान होता है। जब बहुत ज्यादा मिल जाता है और इंसान भूलने लगता है, इतराने लगता है, तो वो ये भूल जाता है कि इसे देने वाला कौन है और कहां से ये सब कुछ आया है। फिर एक और बात यह है कि कभी ऐसा नहीं हुआ कि जिसको ज्यादा मिले हो वो कहीं जाके ठहर जाए और कहे कि ये काफी है मेरे लिए। अमूमन जब ज्यादा आने लगता है तो इंसान और ज्यादा एक्टिव हो जाता है। किस वक्त, अच्छा इससे ज्यादा कैसे और बढ़ाऊं, इसको मजीद कैसे हासिल करूं। इब्ने आदम जो है अगर उसको सोने की एक वादी मिल जाए तो वो दूसरी की भी तमन्ना करेगी। यानी फिर इंसान किसी हद पर जाके रुकता नहीं। और उमूमन जब इंसान गलत तरीकों से माल हासिल करने लगता है तो फिर तो बिल्कुल उसके अंदर एक बेहिसी सी आ जाती है। चाहे वो यतीमों का माल हड़प करे, चाहे वो रिश्वत ले या सूद ले या किसी पर जुल्म ज्यादती के जरिए वो माल हासिल करे, उसे फिर इस चीज की परवाह नहीं रहती क्योंकि उसका दिमाग इसमें लग जाता है कि ज्यादा कहाँ से मिले और कैसे मिले। तो इसलिए वो कहते हैं कि बकियतुल्लाह खैरुल्लकुम, यानी लोगों को पूरा पूरा नाप तोल देने के बाद जो खालिस नफा बच जाए, जो हलाल जायज तरीके से तुम हासिल करो, वो लोगों के माल लेने की निस्बत ज्यादा बेहतर है। यानी प्रॉफिट तो ले सकते हो लेकिन लोगों का माल नहीं ले सकते। क्या फर्क है इन दोनों बातों में? प्रॉफिट क्या है कि किसी ने आपको जो यानी जो जायज आमदनी, किस तरह कि जो आपको कीमत मिली है उसके इवज आपने उसको उसकी डिमांड पूरी की जो बायर है, तो अब ये जो सेलर ने उस पर अपनी मेहनत के इवज जो एक्स्ट्रा लिया वो क्या है? उसका नफा। लेकिन अगर बायर की कीमत के इवज सेलर जो है वो कम चीज दे रहा है और वो बाकी जो उसका हक था वो अपने हिस्से में डाल रहा है, तो ये जो एक्स्ट्रा है ये हराम है, ये दुरुस्त नहीं। तो क्या कहा जा रहा है कि पूरा पूरा नाप तोल देने के बाद जो तुम्हारा जायज हक बनता है नफे में वो तो ले लो, लेकिन लोगों का माल अपनी तरफ मत डालो जो उन्हें देना चाहिए। मसलन किसी को 10 चीजें देनी चाहिए और 9 दे रहे हो और एक उनके हिस्से की अपने पास रख रहे हो और उसमें प्रॉफिट भी ले रहे हो, प्रॉफिट प्लस दूसरे का हक, ये नाजायज चीज है, इसकी तुम्हें इजाजत नहीं। आलू या शाइब, लोगों ने कहा ऐ शाइब, मजाक से कहा, असलातु का तामुरु का, क्या तेरी नमाज तुझे हुक्म देती है, अन नत्रु का मा याबुदु आबाउना, कि हम उनको छोड़ दें जिनकी हमारे बाप दादा इबादत किया करते थे। अब ये जो सलात का लफ्ज है, अरबी में सलात का लफ्ज 2-3 मानों में इस्तेमाल होता है। नंबर 1 सलात बमाना सलात यानी नमाज। नंबर 2 दुआ, सलात का माने दुआ भी किया जाता है। नंबर 3 किरात जैसे कुरान को पढ़ना। नंबर 4 दीन। नंबर 5 एक जगह पर ईमान बोलकर सलात मुराद दिया गया है, दूसरे पारे में आपने पढ़ा कि अल्लाह तुम्हारे ईमान जाया नहीं करेगा यानी तुम्हारी नमाज। तो क्या वजह है कि जो लफ्ज नमाज के लिए इस्तेमाल होता है उसके कई एक माने? क्योंकि जो सलात है, नमाज है, ये दीन की अलामत है, यही से किसी की पहचान होती है कि कोई मुसलमान है या नहीं। और आप देखें कि जिंदगी में बगैर किसी ब्रेक के, खवातीन का मामला एक एक्सेप्शन मामला, आमतौर पर जो उमूमी सूरत हाल है मर्दों के लिए खासतौर पर, आप देखें बगैर किसी ब्रेक के जब से इंसान होश में आए, जवान हो जब से लेकर मौत तक, हर रोज बगैर किसी छुट्टी के पूरी पाबंदी के साथ 5 वक्त नमाज, सुबह से शाम तक 5 दफा अल्लाह के हुजूर हाजिर हो, चाहे जो मर्जी करो, दुनिया का कोई भी काम कर रहे हो उसे छोड़कर अल्लाह के हुजूर हाजिर होना होगा। फिर खासतौर पर मर्दों के लिए जो जमात का हुक्म है, इकट्ठे होकर नमाज पढ़ने का हुक्म है, तो ये एक ऐसी खसूसियत है या एक ऐसा तरीका है जो किसी और रिलीजन में किसी और जगह पर है ही नहीं कि किसी को अपने ईमान या दीन को साबित करने के लिए, उसका सबूत देने के लिए बार बार अमली तौर पर आके हाजिरी देनी हो।
हम देखे ना, कुछ भी आप कर रहे होते तो फिर आपको छोड़ना पड़ता है, उठ के अल्लाह के हुजूर हाजिर होना पड़ता है, फिर आप अपने काम में लगते, फिर थोड़ी देर फिर हाजिर होना पड़ता है, फिर दुनिया में आते फिर आपको जाके बताना पड़ता, नहीं नहीं अल्लाह मैं तुझे भूला नहीं, मैं तेरा ही थी, क्या मैं दुनिया में लगा हूँ, आप छोड़ देते अपनी दुनिया। और अगर किसी के अंदर ये पाबंदी नहीं तो उसका दीन ही मशकूक, इसीलिए मुनाफिकीन भी नमाज पढ़ा करते और हमेशा नमाज पर ही लोगों को ताने मिलते रहे। यानी अगर किसी को दीनदारी का ताना देना कि कोई दीनदार है, और अब तो आप देखें कि लोग 5 वक्त रुके नमाजों को एक्सट्रीमिस्ट कहने लगे, हालांकि वो एक तो बुनियादी रिक्वायरमेंट है, बेसिक रिक्वायरमेंट टू बी अ मुस्लिम। तो कहा कि ऐ शुएब, क्या तेरी नमाज तुझे हुक्म देती है कि हम छोड़ दें जिनकी हमारे बाप दादा इबादत किया करते थे? यानी तेरा दीन तुझे यही सिखाता है कि हम अपने बाप दादा की इज्जत ना करें और उनके तरीके छोड़ दें, तुम हमें उनके तरीकों से हटा रहे हो। अब आप देखें शुएब अलैहिस्सलाम ने क्या अपनी पूरी स्पीच में जो पीछे गुजरी है एक दफा भी ये कहा कि लोगों बाप दादा के तरीके छोड़ दो? कहीं भी ऐसी कोई चीज नहीं मिलती। इबादत के लिए कहा, अल्लाह का हक देने के लिए कहा, बंदों के हुकूक अदा करने के लिए कहा, और फसाद से बचने के लिए कहा, जायज मुनाफा और सही तिजारत की तरफ तवज्जो दिलाई। इसमें कौन सी चीज ऐसी है कि जिससे ये पता चले कि शुएब अलैहिस्सलाम लोगों को बाप दादा के अदब के खिलाफ कोई हुक्म दे रहे थे? ये सब क्या था? बात को ट्विस्ट करना, बात कुछ थी जिसे कुछ से कुछ बना दिया गया। वह अन्न फाला, और दूसरी बात, और ये कि हम करें कि अम्वालिना अपने मालों के बारे में मा नशाऊ, जो हम चाहें, और तुम हमें हमारे माल के बारे में हमारी मर्जी नहीं करने देते। ये कैसा दीन है? हमारा माल, हमारा तरीका, जैसे चाहे कमाएं, जैसे चाहे खर्च करें, तुम कौन हो हमें नसीहत करने वाले? तुम हमारी जाती जिंदगी में मुदाखलत कर रहे हो, दिस इज इंटरफेरेंस। आज भी तो लोग ये कहते हैं जी जी हमारी प्राइवेसी में तुम मुदाखलत कर रहे हो, ये हमारा वे ऑफ लाइफ है, ये हमारा स्टाइल है, ये हमारा तरीके जिंदगी है, तुम कौन हो ये पूछने वाले कि हम कहाँ से कमाते हैं और कहाँ खर्च करते हैं और क्या करते हैं? लेकिन बात यह है कि मोमिन की जिंदगी के सारे काम, चाहे वो नमाज है, चाहे वो इंसानों के हुकूक है, चाहे वो तिजारत है या लेन देन का मामला है, वो जाती मर्जी के मुताबिक नहीं होते, वो अल्लाह की मर्जी के मुताबिक होते हैं। कोई ये नहीं कह सकता कि दिस इज माई वे ऑफ थिंकिंग और दिस इज माई लाइफ स्टाइल, नहीं। हर एक को क्या देखना है कि अल्लाह की मर्जी क्या है इस मामले में, और अल्लाह हमसे किस लाइफ स्टाइल का मुतालबा करता है, क्योंकि आखिरकार तो हमारा हिसाब उसके मुताबिक होना है ना। ये थोड़ी पूछा जाएगा कि तुम्हारी प्रेफरेंसेस क्या थी, या तुम्हारे प्रिंसिपल्स क्या थे, या तुम्हारे उसूल क्या थे। उनको तो दरअसल ये देखना है कि अल्लाह ने उनके लिए क्या चाहा, क्या पसंद किया। قالوا يا شعيب أصلاتك تأمرك أن نترك ما يعبد آباؤنا أو أن نفعل في أموالنا ما نشاء إنك لأنت الحليم الرشيد। बेशक तुम, अलबत्ता तुम ही बुर्दबार नेक चाल हो, तुम ही एक नेक इंसान रह गए हो जिसने सब दुनिया की इस्लाह का ठेका ले रखा है। मेजोरिटी देखो क्या कर रही है और तुम क्या बातें कर रहे हो। इन्नक लअंत अलहलीम, अलहलीम कहते हैं बुर्दबार को, तहम्मुल वाला, बावकार। हिल्म क्या होता है तो बताएगा आप में से? हिल्म, हिल्म किस कैफियत को कहते हैं? हलीम कौन होता है? शदीद गुस्से को काबू करने वाला, और शदीद गुस्से में अपने आप को रोक लेने वाला, ठीक है। यानी इंसान का अपने नफ्स और तबीयत पर ऐसा कंट्रोल कि शदीद से शदीद गुस्से के मौके पर इंसान नॉर्मल रहे, भड़क ना उठे, टॉलरेंस जिसको कहते हैं, कि इंतहाई नापसंदीदा सूरत हाल को भी टॉलरेट कर जाए। एक कैफियत यह होती है कि कोई बात करे तो सही, इंसान फौरन भड़क उठता है, ये हिल्म के मुनाफी। और एक सूरत क्या है कि इंसान दूसरे के इंतहाई गुस्ताखाना, नापसंदीदा, बदतमीजी के रवैये को इस तरह बर्दाश्त करे कि अपने अखलाक और अपने तरीके पर जद ना आने दे।
कि तुम तो बज़ाहिर बड़े हलीम नजर आते हो और बड़े समझदार हो। और रशीद समझदार को कहते हैं, रुश्त से, रुश्त कहते हैं ना हिदायत को, रुश्त जो है गई यानी दलाल या गुमराही के ऑपोजिट है। तो उनका कहना यह था कि वैसे तो तुम बड़े समझदार और तहम्मुल वाले और बड़े अकलमंद नजर आते हो, लेकिन हमें क्यों क्रिटिसाइज करते हो? वैसे तो तुम्हारे अखलाक के बड़े चर्चे हैं, लेकिन ये किस किस्म का अखलाक है कि तुम हम पर क्रिटिसाइज करते हो और हमारी जो हमारा जो मईशत का स्टाइल है, जो हमारे तर्ज जिंदगी है या हमारा जो इकोनॉमिकल सिस्टम है उसको तुम क्रिटिसाइज करते हो। तुम तो बहुत एक्सट्रीमिस्ट मालूम हो, तुम टेररिस्ट मालूम होते हो, क्योंकि तुम हमारे सिस्टम को चैलेंज कर रहे हो, ये दुरुस्त नहीं। देखिए यही तो पैगंबर का अखलाक और किरदार यही था, और हम सबको भी अपने अंदर यही चीज लाने की जरूरत है कि इंतहाई गजब दिलाने वाली चीज, इंतहाई नापसंदीदा चीज, इंतहाई खराब चीज पर भी जो रिएक्शन हो वो बहुत खूबसूरत हो। दाई का किरदार यही होता है और यही अकलमंदी। इब्राहिम अलैहिस्सलाम की भी यही सिफत थी, यानी गलत तो गलत कहने में तो कोई ये नहीं था कि वो उसको सही कहते थे, जो गलत है वो गलत है, जो हराम है हराम है, लेकिन जब आप उसे हराम बता रहे हो तो अपने आप को काबू में रखें, वरना क्या होगा, खेल बिगड़ जाएगा। क्यों? शैतान क्या चाहता है? शैतान ये चाहता है कि ऐसे औकात में आपको इतना मुश्तल कर दे, आपके से बाहर कर दे, बेकाबू कर दे, कि जो शख्स तबलीग कर रहा हो लोग बात उसकी छोड़कर उसके कैरेक्टर पर फिर हमला आवर हो जाए कि देखो वैसे तो तुम बड़े समझदार हो लेकिन तुम अपने आप को कंट्रोल भी नहीं कर सकते, पहले अपनी तो इस्लाह कर लो, अपने बोलने के अंदाज को देखो, अपने अखलाक को देखो। कहते हैं ना लोग, यानी बाज़त ऐसा था ना, बच्चे हमारे को गलत काम करते हैं तो उनको भी हम जब डांटते हैं तो वो जो हम कुछ कह रहे होते हैं ना, द कंटेंट, वो उनको नहीं समझ आता कि ये बात क्या थी, किस बात पे डांट पड़ रही थी। उनको ये याद रहता है कि जो हमारा हाल हुलिया या अंदाज होता है, चीखना चिल्लाना, ये जो भी रिएक्शन होता है नेगेटिव। तो पैगम्बरों की तालीम, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और दीगर पैगम्बर, इनकी तालीम से हमें ये बात पता चलती है कि जो असल बात है उसको पीछे न जाने दें, लोगों का ध्यान उसी पर रखा है और अपने आप को इतना धीमा कर लें, इतने आराम से बात करें कि लोग उस बात की शिद्दत को तो महसूस करते रहें लेकिन कहने वाले की जो शिद्दत है वो कम हो। अच्छा, हमारा क्या होता है, हमारे पास बात कुछ होती नहीं, दलील कोई होती नहीं, लेकिन धमकियां और हमारा अंदाज इतना होता है कि हम सिर्फ अपना एक जाती दबाव डालना चाहते हैं, उससे किसी का दिल दिमाग नहीं बदलता, ना हमारे मूड से किसी का दिल दिमाग बदलता है, ना हमारी धमकियों से बदलता है, ना हमारी ना हमारे रवैये से होता है। क्या वक्ती तौर पर दूसरा थोड़ा सा सहम के चुप हो जाता है, समटाइम वही हमें कहते हैं काम डाउन। और ये जो गलती है ये अक्सर दीनदार लोगों में पाई जाती है और इस वजह से दीन बदनाम हो जाता है, हालांकि दीन ये नहीं सिखाता। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जिस तरह जिस अंदाज में लोगों से बात करते थे, जितने ठहरे हुए लहजे में, साहबा कहते हैं कि हम आपके अल्फाज गिन सकते थे, जब आप बोलते थे तो वी कैन काउंट डाउन कि कितने अल्फाज बोले आपने एक जुमले में, और हम जब बोलते हैं तो लफ्ज तो पूरे समझ ही नहीं आते, आधे आधे लफ्ज बोलते हैं और बात कुछ से कुछ हो जाती। ये पैगम्बरों की सीरत पढ़ के ये क्वालिटी आती है और उनके अंदाज देख कर किस तरह मुख्तलिफ मौके पर उन्होंने अपने आप को कंट्रोल में रखा। कुरान में पैगम्बरों की बात आप देखें, फिर सीरत में आप देखें इनके वास्ते, आपने सहाबा की सीरत को आप देखें, और अगर आप बच्चों को सिखाना चाहते हैं ना तो उनसे उसी अंदाज में बात करें, जब वो चीख चला रहे हो ना तो आप काम डाउन हो जाया करें, अगर वो शोर से जोर से बोल रहे हो तो आप उनसे आस्था बोले तो क्या होगा, वो भी नीचे आने लगेंगे। वरना क्या होता है, अगर आप एक खास सर्टन लेवल पे बोलते हैं तो वो उससे ऊंचे, फिर आपकी बारी तो आप उससे ऊंचे, उससे ऊंचे, सब धड़ाम गिरते हैं, हाथ से कुछ भी नहीं होता। तो
अगर आप इस आयत को गौर से देखें तो कहते हैं कि कालू या शोएब असलातु का तमरु का अन नतरु का मायाबुद आबाउना औ अन नफा अला फी अमवालिना मा नशाउ, ये तुम्हारा दीन कैसा है कि तुम हमें बाप दादा से बहका रहे हो और हमें अपने माल में अपनी मर्जी नहीं करने देते। तुम तो बड़े समझदार और बड़े नेक और बड़े शाइस्ता इंसान हो, तो ये तुमने तबलीग कहाँ से शुरू कर दी। قَالَ يَا قَوْمِ أَرَأَيْتُمْ, कहा ऐ मेरी कौम बताओ तो सही मुझको, गौर तो करो, इनकुम तो अला बैयनत मिन रब्बी, अगर मैं अपने रब की तरफ से आई हुई एक बैयना पर हूँ, यानी दलील, पीछे बैयना का लफ्ज बहुत गुजरा है इन सारे वाक्यात, وَرَزَقَنِي مِنْهُ رِزْقًا حَسَنًا, और उसने मुझे अपनी तरफ से अच्छा रिस्क भी दिया है, रिस्कन हसना उम्दा रोजी हलाल। अब इसके इस रिस्क से दोनों मुराद है, रिस्क का लफ्ज जो है ना अरबी में सिर्फ खाने पीने की चीजों के लिए नहीं आता, रिस्क का लफ्ज जो है हर उस नेमत के लिए आता है जो किसी इंसान को उसकी जरूरत पूरी करने के लिए मिलती है, हाँ वो खाना पीना हो या रूहानी रिस्क हो या फिर और कोई नेमत हो जैसे इल्म भी या गौर व फिक्र। अब जैसे एक दुआ में आता है ना, अल्लाहुम्मा रज़ुक़नी तफक्कुरा, ऐ अल्लाह मुझे अता कर तफक्कुर व तदब्बुर और गौर व फिक्र की सलाहियत, ये भी रिस्क है, ये भी अल्लाह की एक देन है, नेमत है जो किसी को मिलती है कि उसको सोचने समझने की सलाहियत मिलती है, इसी तरह इल्म भी। तो यहाँ इससे मुराद उम्दा रोजी के अलावा नबूवत, कि अल्लाह ने उनको नबूवत अता की अपने पास से। वमा उरीदु अन उखालिफकुम इला मा अन्हाकुम अन, और मैं नहीं चाहता कि मैं तुम्हारी मुखालफत करूं उस चीज में जिससे मैं तुमको रोक रहा, यानी तुम्हें तो मैं समझा रहा हूं और खुद अमल ना करूं, मैं तुम्हें वही बताता हूं जो मैं खुद भी करता हूं। ऐसे ही शख्स की बात बावजन होती, ऐसा ही शख्स इस बात का हकदार होता है कि वो दूसरे को नसीहत करे, कौन, जो पहले खुद उस पर अमल करे, क्योंकि अगर उसने खुद अमल ना किया और सिर्फ दूसरे को कहा तो इसका मतलब यह है कि वो उस मामले में संजीदा नहीं है और बस वो ऊपरी ऊपरी बातें दूसरों को कह रहा है। तो इसलिए वो ये बताते हैं कि देखो जो तबलीग मैं तुमको कर रहा हूं उसकी वजूहात क्या है, तुम मिस इंटरप्रेट कर रहे हो कि मैं तुम्हें बाप दादा की पैरवी से हटा रहा हूं या ये कि तुम्हें तुम्हारी मर्जी नहीं करने देता। बात यह है कि जो कुछ मैं तुम्हें दे रहा हूं ये मेरी अपनी तरफ से नहीं है, ये कहां से आया है मेरे पास, अल्लाह की तरफ से आया, रज़क़नी मिन्हु रिज़्क़न हसना, और नंबर दो मैं खुद भी वो कर रहा हूं जो तुम्हें कह रहा हूं। मसलन अगर आप कोई चीज खुद ना खाए और दूसरे को आप खा लें तो सामने वाले को शक हो सकता है कि शायद ये कोई अच्छी चीज नहीं, अगर अच्छी होती तो क्या करते, पहले खुद खाते। तो जब आप कोई चीज खुद खाते हैं और फिर किसी कहते हैं आप भी खाएं तो ज्यादा अच्छा लगता है, और एक ये कि आप सिर्फ दूसरे पर इंसिस्ट करें अच्छा आप खा लें आप खाएं, जी शेयरिंग होती तो उससे और फर्क होता है, तो बात बदल जाती है। इसी तरह शुएब अलैहिस्सलाम कहते हैं कि जो मैं कह रहा हूं कि तुम करो वो मैं खुद भी कर रहा हूं। इन उरीदु इल्लल इस्लाह मस्ततातु, नहीं मैं चाहता मगर इस्लाह, जितने भी मुझ में इस्तेआत है, मैं तो सिर्फ इस्लाह चाहता हूँ, तुम्हारे सिस्टम को दुरुस्त करना चाहता हूँ। जैसे यूसुफ अलैहिस्सलाम ने मिस्र के तरीके को दुरुस्त किया था, यानी मैं तुम्हारी भलाई चाहता हूँ खराबी नहीं, मैं तो इस्लाह चाहता हूँ। वमा तौफीकी इल्ला बिल्ला, और नहीं मुझे तौफीक या नहीं मेरी तौफीक मगर अल्लाह के साथ, जो कुछ मैं करता हूँ ये अल्लाह की तौफीक के साथ है, यानी अल्लाह ताला ने मेरे लिए इस चीज को आसान कर दिया, मुझे इसकी हिम्मत दी। तौफीक क्या होता है, कोई बताएगा मुझे तौफीक, तौफीक का माना क्या होता है। तौफीक का लफ्ज मुआफकत से निकला है कि इंसान जब कोई काम करे तो हालात उसके मुआफिक हो जाए, उस काम में उसको गैबी मदद मिलने लगे, अपॉर्चुनिटी मिलने लगे उसको,
बाज़ वक़्त ऐसा होता है ना कि आप किसी काम का इरादा करते हैं, नियत करते हैं, सोचते हैं, और आप अभी एक कदम उठाते हैं कि 10 कदम आगे जा पहुंचते हैं। तो ये आपने तो एक उठाया था, वो 10 कैसे आगे चले गया? ये कैसे हुआ? ये तौफीक से हुआ। ये होती है तौफीक कि जिस चीज को आप करने लगे हालात उसके मुआफिक हो जाए। अब यहाँ तो हालात बड़े खिलाफ थे, तो तौफीक का मतलब ये है कि इतनी मुखालफतों के बावजूद, इतने गैर मुआफिक हालात के बावजूद अल्लाह ने मुझे वो हिम्मत और करेज दे रखी है कि मैं अपनी बात पर जमा हुआ हूँ और मैं करता चला जा रहा हूँ। जरूरी नहीं होता कि बाहर के हालात मुआफिक हों या लोगों से आपको सपोर्ट मिले। बाज़ों का सारी दुनिया आपके खिलाफ हो सकती है, लेकिन आपके अपने अंदर जो एक इंसेंटिव और एक मोटिवेशन और एक करेज है, वो भी अल्लाह की तौफीक है कि अंदर के हालात मुआफिक हैं, कि आप सारी मुखालफतों के बावजूद वो काम कर लेते हैं जो अल्लाह ने कहा है कि करो। तो कहा कि मैं जिस अच्छे मकसद के लिए निकला हूं, अल्लाह ने मेरे लिए उसके हुसूल के रास्ते आसान कर दिए हैं। अलैहि तवक्कलतु, उसी पर मेरा तवक्कुल है, वो इलैहि उनीब, और उसी की तरफ मेरा रुजू है, उसी की तरफ मैं लौट कर जाने वाला हूँ, बार बार लौटता हूँ। यहाँ पर दीन की तबलीग और दीन की दावत देने वालों के लिए कुछ और भी सीखने के उसूल हैं। उसमें से एक बात यह है कि इंसान जब भी कोई काम करे किसी की भलाई का, तो इस्लाह का पहलू सामने हो, चाहे दूसरे को पसंद हो या ना हो। ये नहीं कि दूसरे को खुश करके उसकी हाँ में हाँ मिलाता जाए। इन उरीदु इल्लल इस्लाह मस्ततातु, ठीक है तुम मेरी मुखालफत कर रहे हो और मैं तुम्हारे सिस्टम को दुरुस्त कर रहा हूँ, तुम्हारी सोचों को दुरुस्त कर रहा हूँ, तो जब तक मेरी ताकत हुई मैं ये करता रहूंगा ताकि चीजें अपनी जगह पर आ जाए। यानी ना मैं तुम्हारा मुखालिफ हूं ना तुम्हारे बाप दादा का। मैं क्या चाहता हूं कि तुम्हारा तरीके जिंदगी दुरुस्त हो जाए, तुम्हारे हालात की इस्लाह हो जाए। फिर दीन की दावत देने वाले के लिए एक और सबक इसमें क्या है कि कुछ भी आपको अचीवमेंट हो, कितना भी आप काम कर जाए, कितने भी लोग आपकी बात सुनने लगे, कभी खुद को क्रेडिट ना दे, कभी खुद को क्रेडिट ना दे कि ये मैंने किया। हमेशा सिर्फ ये नहीं कि जबान से प्रिटेंड करें, हमेशा पूरे दिल से इस बात पर यकीन रखें कि जो कुछ भी हुआ ये दरअसल अल्लाह की तौफीक से हुआ, क्योंकि दिल अल्लाह के हाथ में होते हैं, वही उनको किसी की तरफ मायल करता है, किसी पैगाम के सुनने के काबिल बनाता है। किसी इंसान के हाथ में किसी का दिल नहीं है कि वो उसको बदल दे, सब कुछ उसकी तौफीक से होता है। लिहाजा फिर क्या करना चाहिए? अल्लाह पर भरोसा करना चाहिए। ये नहीं देखना चाहिए कि हालात कैसे और माहौल कैसे, वो तो बदल जाएगा, ना भी बदले तो जो सही है उसी को सही कहना, गलत को तो सही नहीं कहना। और तवक्कुल करने का मतलब ये नहीं कि काम छोड़ बैठे, एतमाद अल्लाह पर और कोशिशें जारी रखे इंसान, और फिर बार बार अल्लाह की तरफ पलटे, हर मौके पर अल्लाह से मदद मांगे। मसलन अक्सर लोग कहते हैं हम अपने बच्चों को समझाते हैं या ये कि हम लोगों को समझाते हैं लेकिन लोग मानते नहीं, उसमें आप इन सारी चीजों को देखिए, क्या आपने ये शरायत पूरी कर ली? नंबर एक, कि आपके पास इल्म है, इल्म हासिल कर लिया, ठीक है जितना है वही दे रहे हैं आगे, बैयना भी है, रिस्कन हसना भी है, और अगर नहीं तो उसको हासिल करें। नंबर दो, जो कहें उस पर अमल करें, ये भी कर रहे हैं। नंबर तीन, दूसरे की जिद में या दूसरे की अदावत में कोई काम नहीं करें, बल्कि क्या करें, इस्लाह, हर एक की भलाई और बेहतरी। नंबर चार, कुछ भी करके खुद को क्रेडिट ना दे, अल्लाह की तौफीक समझे। पांच, अल्लाह पर भरोसा करें। अच्छे,
हर हर कदम पर अल्लाह से मदद मांगें, दुआएं करें, अल्लाह से ताल्लुक मजबूत करें। जब ये शरायत आप पूरी करेंगे तो आप देखेंगे कि अगर या तो लोग बात मान जाएंगे और नहीं भी मानेंगे तो कम से कम आपके दिल के अंदर एक सुकून आ जाएगा। सिर्फ एक आयत है, पूरी तबलीग का फन सिखा दिया गया। वक्त कम है वरना इस पर मजीद भी बात हो सकती है, आप लोग खुद गौर करें और देखें कि अल्लाह की तरफ बुलाने के आदाब क्या है, तरीके नहीं आदाब। और फिर खास तौर पर आप देखें ना कि ये जो आयत है कि मैं जो तुम्हें कहता हूँ वो खुद भी करता हूँ, क्योंकि अतअमुरून अन्नास बिलबिर व तंसौना अन्फुसकुम, पीछे आप पढ़ चुके, और लिमा तकूलून मा ला तफअलून, तुम क्यों कहते हो वो बात जो करते नहीं है। वया कौमी, और ए मेरी कौम, ला यजरिमन्नकुम शिकाकी, न उकसाए तुमको मेरी अदावत मेरी मुखालफत, अयुसीबकुम के पहुंचे तुमको, मिथ्लु मा असाब कौम नूह, जैसा पहुंचा कौम नूह को, औ कौम हूद या कौम हूद को, औ कौम सालिह या कौम सालिह को, वमा कौम लूत मिनकुम बिबाईद, और कौम लूत तो तुमसे कुछ दूर नहीं, वो तो कल की बात है कि वो अजाब से तबाह हुई। अब अपनी कौम को खैरखाही के साथ मजीद समझाते कि ए मेरी कौम, मेरी जिद में आकर तुम गलत काम ना करो कि अजाब का शिकार हो जाओ। हसन बसरी ने इस आयत की तफसीर में कहा कि मेरी दुश्मनी तुमको ईमान का रास्ता छोड़ देने पर ना उभारे, इसके बाद तुमको वो सजा मिले जो पहले काफिरों को मिली, जैसे कौम नूह, कौम हूद, कौम सालेह वगैरह। एक इंसानी या ह्यूमन वीकनेस है कि जिससे इंसान को जिद होती या दुश्मनी होती या चिढ़ होती या जो अच्छा नहीं लगता उसकी सीधी बात भी उलट लगती और हर काम उसके अगेंस्ट जाने की, उसके खिलाफ करने की, चाहे वो ठीक ही क्यों ना, फिर भी सिर्फ उसकी जिद में आके उल्टा करता है इंसान। ह्यूमन वीकनेस है, और होती उस शख्स की अपनी वीकनेस है, वो बजाहिर तो बड़ा बहादुर बन के दिखा रहा होता है लेकिन हकीकत में वो कमजोर होता है, अपने ऊपर कंट्रोल नहीं कर सकता। तो अब पैगंबर उनकी नफसियात समझते हैं और उन्हें कहते हैं कि देखो मेरी वजह से, मेरी जिद में आके तुम अच्छे काम मत छोड़ो, अगर मेरे समझाने का अंदाज तुम्हें अच्छा नहीं लगता, ये मेरी नसीहत तुम्हें अच्छी नहीं लगती, तो कम से कम अपना भला तो करो। जैसे इकबाल ने कहा था ना, तू अगर मेरा नहीं बनता न बन, अपना तो बन। बस यही बात है, तू अगर मेरा नहीं बनता न बन, अपना तो बन, तू मुझे मत फेवर दो, अपना भला तो करो, अपना फायदा तो सोचो कि तुम्हारा फायदा किस में है, मेरी बात मानने में या मेरी मुखालफत करने में है। और ये आप देखें, इससे ज्यादा नुकसान की बात क्या होगी कि इंसान सिर्फ किसी की जिद और अदावत और दुश्मनी में आकर अपने आप को हलाक कर दे, अपना नुकसान कर दे। तो बहरहाल शुएब अलैहिस्सलाम अपनी कौम को समझाते हैं कि ऐ कौम होश में आओ, मेरी जिद और मुखालफत में अपना नुकसान न करो और ऐसे गलत काम मत करो कि जैसे पहली कौमों ने किया और वो सारी कौमें बर्बाद हो गई, जैसे कौम नूह, हूद, सालेह और लूत थी। वस्तग़फिरू रब्बकुम, और अपने रब से माफी मांगो, इस्तग़फार करो, तुम मतूबू इलैही, फिर उसकी तरफ तौबा करो, उसकी तरफ लौटो, उसकी तरफ पलटो, इन्न रब्बी रहीमुम वदूद, बेशक मेरा रब मेहरबान है बहुत मोहब्बत करने वाला है। इससे ये पता चलता है कि अगर कोई शख्स इस्तग़फार करता है, अपने गुनाहों का इकरार करता है, माफी मांगता है और अल्लाह की तरफ पलट जाता है तो अल्लाह की रहमत और मोहब्बत उसको हासिल होती है, वो अल्लाह की रहमत और मोहब्बत का मुस्तहिक हो जाता है। लेकिन इतनी बातें समझाने के बावजूद कौम देखिए क्या जवाब देती है। कालू, उन्होंने कहा, किन्होंने, कौम शुएब ने, या शुएब, ऐ शुएब, मा नफ़क़हु कसीरन मिम्मा तक़ूल, नहीं हम समझते बहुत सा उसमें से जो तुम कहते, तुम्हारी बहुत सी बातें तो हमारी समझ में नहीं आती, तुम्हारी बातें हमारी समझ में नहीं आती। कहा जाता है कि शुएब अलैहिस्सलाम खतीब अल अंबिया थे, खतीब कहते हैं ऑरेटर को,
सारे अंबिया में से शुएब अलैहिस्सलाम बहुत जबरदस्त किस्म के स्पीकर थे और उनकी बात उनकी कौम को समझ में नहीं आ रही। हैरत की बात है कि तुम्हारी बहुत सी बातें तो हमारी समझ में नहीं आती, इट डजंट मेक सेंस टू अस। क्यों होता यह है कि मकासिद मफादात के फर्क की वजह से, इंटरेस्ट का जो फर्क होता है ना, डिफरेंस ऑफ इंटरेस्ट, उसकी वजह से इंसान की सोच में गैप आ जाता है। यानी इंसान की सोच की डायरेक्शन फर्क होती है और जब डायरेक्शंस फर्क होती हैं तो फासले बढ़ जाते हैं। मसलन अगर एक शख्स दुनिया चाहता है तो उसकी डायरेक्शन कोई और होगी, वो कोई और ले लेगा, और एक शख्स दीन चाहता है तो उसका रास्ता कुछ और होगा। अब आप देखें कि साथ चलने वाले लोग अगर दो डायरेक्शंस पर निकल जाए तो गैप बढ़ेगा ना। ये जो बीच में फसल है, फासला है, गैप, ये इसको इसकी बात नहीं समझने देता। आपने देखा होगा कि जब तो लोग साथ साथ चल रहे थे तो ठीक, जरा फासले पे चलने लगे तो वो बात दूर हो जाती है ना, वो इसको कुछ कहते हैं, उसको कुछ कहता है, तो लैक ऑफ कम्युनिकेशन हो जाता है, बात नहीं समझ आती। बुनियादी वजह क्या है? इंटरेस्ट का फर्क, इसकी ख्वाहिश कुछ और है, उसकी कुछ और है, ये कुछ चाहता वो कुछ चाहता। ये वजह क्या? आप देखें कि बसाओं का दो साथ साथ रहने वाले इंसान, मसल शोहर और बीवी, बहन भाई, दो बिजनेस पार्टनर, दो लोग जो एक जगह काम करते हैं, उनके दरमियान मीलों का ज़हनी गैप होता है और कोई अंडरस्टैंडिंग नहीं होती। असल जो फासला होता ना वो फिजिकल नहीं होता, जिस्मानी नहीं होता, मेंटल होता है, सोच का फर्क, सोच का फासला। हालांकि वो उनकी कौम में से थे लेकिन दोनों के मफाद में फर्क था। एक को दुनिया में फायदा नजर आ रहा था और एक फायदा देख रहा था आखिरत का। और अब भी आप देखें, एक घर में रहते हुए दो लोग, अगर एक दीन चाहता है और एक दुनिया चाहता है तो दोनों के प्रोग्राम फर्क होंगे, मशागल फर्क होंगे, सोच फर्क होगी, मेहनत फर्क होगी, बातें फर्क होंगी, इसकी बात उसको, उसकी बात इसको समझ नहीं आएगी। हालांकि सिंपल सेंटेंसेस होंगे उर्दू या अंग्रेजी के, लेकिन बात समझ, पूरी पूरी दलील भी दे दी जाए तो अगले को बात ही नहीं समझ आती। इसलिए सारा दिन जहां वो रहते हैं वहां आप नहीं होते, वो क्या कुछ लेते हैं आपको नहीं पता। उनका सोर्स ऑफ नॉलेज, मबलग उल इल्म कुछ और है और आप किसी और माहौल की पैदावार है, या आपकी बुनियादें कुछ और है, आपकी सोच कुछ और है। उनका जहन जहां है और आपका जहन जहां है उसमें गैप बढ़ रहा है, हर आने वाले दिन में गैप बढ़ रहा है, लिहाजा इंटरेक्शन नहीं हो पाता। अब या तो इकट्ठे बैठते नहीं, और अगर आप बैठते भी हैं टकराव के बाद उठ जाते हैं, वो अपनी कहता ही अपने कहते, न वो उसकी समझता नहीं उसकी समझती। इसको जनरेशन गैप कह दिया जाता है, हालांकि ये जनरेशन गैप नहीं, एक जनरेशन में भी ये गैप होता है। यानी ये बच्चों और वालदैन में नहीं, ये बीवी और शौहर में भी हो सकता है, बहन भाइयों में हो सकता है। पेरेंट्स और बच्चों का तो खैर होता ही है कि भाई वो जनरेशन का कह देते हैं, लेकिन ये असल जनरेशन नहीं है, ये असल थिंकिंग का फर्क, बेसिकली इंटरेस्ट का फर्क है। अगर आप उसकी रूट में जाएं तो कौम शुएब एक ही जगह पैदा हुए, एक ही जगह उठे बैठे, एक ही माहौल में रहे। शुएब अलैहिस्सलाम को नबुवत मिली, उनको अल्लाह की तरफ से इल्म की बारिश होने लगी, उनकी सोच बिल्कुल और, कौम की सोच कुछ और। ये अब इनको समझा रहे, इनकी बात उनको समझ नहीं आ रही। तुम कहते हो कि नाजायज मुनाफा ना लो तो हमारी बिजनेस कैसे बढ़े? आज भी आप देखें लोगों को, मैंने अपने कानों से कहते हुए सुना है कि जिसको झूठ परेब नहीं आता वो तजारत नहीं कर सकता। वो फुला फुला तो बेचारा बहुत ही सीधा था, वो तो बहुत ही सच्चा था, लिहाजा उसने क्या बिजनेस करना था, इसलिए नुकसान उठा लिया। बेवकूफ था, उसको तो कोई ट्रिक्स ही नहीं आते थे तो सारा लॉस कर लिया। और खुला खुला कहते हैं कि अगर मिलावट ना करें तो काम नहीं चलता। लिहाजा उनके जहन में अपने मसाइल थे, क्योंकि उनको वो कंडीशन हो गए थे ना, वैसी बातें सोच सोच के, सारे अपने जो साथ के पार्टनर थे और बिजनेस डीलिंग कर रहे हैं, उनको सब एक ही तरीके से सोच, पूरी कौम एक ही तरीके से सोच रही है,
एक और ही तरफ जा रही है। इतने में एक शख्स उठ के बिल्कुल अपोजिट बात करता है, कहते हैं हम सब एक जैसा सोचे तुम ये क्या बातें कर रहे हो। तो बहरहाल वो कहने लगे कि हमें तुम्हारी बातें नहीं समझ आती, तुम क्या चाहते हो क्या कहते हो। वह इन्ना लनराक फीना ज़ईफा, और बेशक हम तुझे अपने दरमियान कमजोर पाते हैं। हालांकि वो उनका भी अपना कबीला था और सब कुछ था, लेकिन कमजोर क्यों? क्योंकि तेरी अपने कबीले के लोग, तेरी फैमिली भी तेरे तरीके से नहीं है, लिहाजा यू आर अ वीक पर्सन। और दूसरी बात क्या कहते हैं कि तुम वीक हो। अच्छा, बाज़ वक़्त औरतों को कहते हैं ना कि औरतें वीक हैं और तुम क्या कर लोगे। यहाँ क्या कहते हैं, कौम उनको कहती है वो पैगंबर है ना, कि वो औरत नहीं, वो पैगंबर है और स्ट्रॉन्ग पर्सन, अल्लाह की तरफ से सारी मदद हासिल है। उनको भी कह रही है कौम, वो इन्ना लनरा का फीना ज़ईफा, तुम्हारा कोई स्टेटस नहीं है, तुम्हारे पास वो सब नहीं है जो हमारे पास है, हराम माल इकट्ठा कर करके हम जो बड़े बने फिरते हैं, हमारे मुकाबले में तुम कुछ नहीं, क्योंकि तुम्हारे अपने खानदान के लोग भी तुम्हारे तरीके पर नहीं। ठीक है, कबाइली निजाम था ना वहां, तो ताकत का जो मेयार होता था वो माल और कबीला होता था। वलौला रहतुका लरजमनाका, अगर ये तेरा कबीला ना होता तो हम तुझे कभी का संसार कर चुके होते, पत्थर मार मार के हलाक कर देते, क्योंकि उनके यहाँ पनिशमेंट थी या पेनल्टी यही हुआ करती थी जब कोई कौम के तरीकों के खिलाफ चलता था। अभी आप देखें ना कि जो लोग कबाइली निजाम में अगर कोई शख्स एक बगावत करता है तो अमूमन क्या होता है, मार देते हैं उसको। तेरी बरादरी ना होती तो हम तुझे मार डालते। तो बरादरी का फिक्र उन्हें क्यों था, क्योंकि बरादरी सिस्टम जो होता है उसमें बाज़ वक़्त बरादरी का कोई शख्स अगर गलत भी कर रहा है तो बरादरी को उसको साथ देना पड़ता है, यानी कि बरादरी के ख्याल में कोई गलत भी कर रहा है। तो उन्हें डर था कि अगर हमने इसको मार डाला तो कबीला हमसे इंतकाम लेगा इसका, क्योंकि कबीला क्यों इंतकाम लेता था, क्योंकि कबीले के लिए बड़ी आर की बात होती थी, लोग उस कबीले को बहुत शर्मिंदा करते थे कि तुम कैसे बेगैरत लोग हो, तुम्हारा बंदा मर गया और तुमने उसका बदला नहीं लिया। तो ये बात उन्हें मार रही थी कि कबीले की वजह से हम तुमको छोड़ रहे हैं। एक तरफ कहते हैं तुम कमजोर हो, दूसरी तरफ कहते हैं तुम्हारे कबीले से हमें डर है। कमजोर मतलब ये कि तुम अकेले हो, कम हो, तुम्हारी तादाद कम है। वमा अंत अलैना बिअज़ीज़, और नहीं तुम हम पर गालिब कि हम तेरा मुकाबला ना कर सके, या दूसरे मानों में हमारे नजदीक तुम्हारी कोई इज्जत नहीं। सारे दलाल, सारी बातें, सब चीजें एक तरफ करके किस पे उतर आए हैं, धमकियों पर। अच्छा, होता यही है कि जिस शख्स के पास दलील की कुव्वत नहीं होती ना, वो धमकी की कुव्वत से फायदा उठाता है, ये धमकियां देके दूसरे को चुप कराता है, और ये भी एक वीकनेस होती है। यानी अगर कोई एक शख्स एक सही बात कह रहा है और आपके पास उसकी बात का दलील के साथ काट नहीं है, तो फिर क्या होता है, अमूमन लोग अपनी आवाज ऊंची कर लेते हैं, या चीखना चिल्लाना शुरू कर देते हैं, या गजबनाक होने लगते हैं, या फिर धमकियां देने लगते हैं, क्योंकि वो इल्म की ताकत नहीं है उनके पास कि वो उस बुनियाद पर उसकी काट कर सके। काला, शुएब अलैहिस्सलाम ने कहा, या कौमी, ऐ मेरी कौम, अरहति अअज़्ज़ु अलैकुम मिन अल्लाह, क्या मेरी कौम, मेरा कबीला ज्यादा ताकतवर है तुम्हारे मुकाबले में अल्लाह से बढ़कर? यानी तुम अल्लाह की ताकत को नहीं देखते कि मेरे साथ तो मेरा अल्लाह है, तुम्हें उससे डर क्यों नहीं लगता, तुम कबीले से क्यों डरते हो? और ये भी एक हकीकत है कि जो लोग दुनिया परस्त होते हैं या जिनके मफादात दुनिया में अटके हुए होते हैं, उनको डर भी दुनिया ही के मफाद के जाने का होता है। वो जो दुनिया की चीजों से डरते रहते हैं वो उससे ऊपर उठ ही नहीं सकते, हर वक्त यही डर होता है लोग क्या कहेंगे, कभी नहीं सोचते कि अल्लाह क्या कहे, अल्लाह के यहाँ क्या मकाम। वत्तखज़्तुमूहु वराअकुम, और ठहराया, डाल दिया तुमने उसको अपने पीछे, यानी अल्लाह की कदर नहीं पहचानी, अल्लाह को तो तुमने अपनी पुश पीछे कर दिया, भूल गए, गाफिल हो गए, उसकी कुदरत, इज्जत और जलाल और दबदबे से तुम बेखबर हो गए। जहरिया, भूला बसरा, जहर का लफ्ज है ना, ये जहर से, जहर कहते पीठ, जहरिया वो चीज जो पीठ पीछे डाल दी जाए।
कबीले को तुमने आगे रख लिया, कबीले से तुम डरते हो और अल्लाह की ताकत भूल गए, अल्लाह की कुव्वत को तुमने फरामोश कर दिया, भुला दिया। इन्ना रब्बी बिमा तामलून मुहीत, बेशक मेरा रब साथ उसके जो तुम अमल कर रहे हो उसको घेरे हुए, तुम्हारे सारे काम अल्लाह के इख्तियार में है, कब्जा कुदरत में। वया कौमी, और ए मेरी कौम, एमलू अला मकानतिकुम, तुम अमल करो अपनी अपनी जगह पर। जब शुएब अलैहिस्सलाम अपनी कौम की तरफ से नाउम्मीद हो गए तो फिर आखिरी बार के तौर पे क्या कहा, अच्छा जो अब तुमने करना कर लो। आमतौर पर भी यही होता है ना कि जब आप किसी को समझाते हैं, अपने बच्चों की मिसाल ले लीजिए, आप समझाते हैं समझाते हैं करते हैं, फिर एक वक्त आता है तो आप क्या कहते हैं, अब जो तुम्हारा दिल करो। वया कौम अमलू अला मकानतिकुम, अब ऐ मेरी कौम काम करो अमल करो, जो करना है करो अपनी जगह, जो करते हो करो। इन्नी आमिल, बेशक मैं अमल करने वाला, ये जो मुझे करना है वो मैं करूंगा। सौफ तालमूना, अनकरीब तुम जान लोगे, पर जल्दी पता चल जाएगा, अंजाम सामने आ जाएगा। मैं अती ही अजाब युखजी ही, कौन है जिस पे आएगा अजाब के वो उसको रुसवा कर दे, जलील कर दे। वो मन हुआ काजिब, और कौन झूठा है, तुम मुझे झूठा करार देते हो, जल्द पता चल जाएगा कि झूठा कौन है। तुम मुझे धमकियां देते हो कि हम तुमको संसार कर देंगे, मार डालेंगे, देखते हैं कि किस पे अजाब आता है, कौन मारा जाता है। वर्तकिबू, और इंतजार करो, इन्नी माअकुम रकीब, बेशक मैं भी तुम्हारे साथ इंतजार करने वाला हूँ, मैं भी मुंतजर हूँ, मैं भी देख रहा हूँ, तुम भी देखो मैं भी देखता हूँ कि अब अंजाम किसके हक में होता है। वलम्मा जा अमरुना, और जब आ गया हुक्म हमारा, किस चीज का हुक्म, अजाब का हुक्म। नज्जैना शुअइबन, निजात दे दी हमने शुएब को अलैहिस्सलाम। वल्लदीना आमनू माहु, और उन लोगों को जो उसके साथ ईमान लाए थे, शुएब और ईमान लाने वाले सब लोगों को हमने निजात दे दी, बचा लिया। बिरहमतिन मिन्ना, अपनी रहमत के साथ। और बाकी लोगों का क्या हुआ, वह अखज़तिल्लज़ीना ज़लमुस सैहतु, और पकड़ लिया उन लोगों को जिन्होंने जुल्म किया था जबरदस्त चीख ने, सैहा जोर की चीख। فَأَصْبَحُوا فِي دِيَارِهِمْ جَاثِمِينَ, तो सुबह की उन्होंने अपने घरों में घुटनों के बल बेहिस्सो हरकत, उन्होंने जमीन को आबाद किया था, इस जमीन को वो अपनी मिल्कियत समझते थे जिस पर उन्होंने अपनी बस्तियां बसा रखी, अपनी दुनिया आबाद कर रखी। अल्लाह के हुक्म से उसी जमीन ने उन्हें हिला मारा, जमीन ने बेजारी का इजहार कर दिया, जमीन के अंदर से जबरदस्त गड़गड़ाहट उठी, चीख उठी, जलजला आया और पूरा इलाका तबाह हो गया, हर चीज खत्म होकर रह गई और वो सफ़े हस्ती से मिट गए, सब के सब खत्म हो गए। अल्लम यगनौ फीहा, गोया के वो उसमें कभी बसे ही न थे, ऐसे मलिया मेट हुए, हर चीज ऐसे बर्बाद हुई कि जैसे कभी यहां पर कोई रहता ही न था, गोया के कभी उनका कोई वजूद ही न था। अला बुअद लिमदियना, खबरदार दूरी हो मदियन वालों के लिए, लानत हो मदियन वालों पर। कमा बाइदत समूद, जैसा कि दूरी हुई समूद के लिए, या जैसे दूर हुए समूद, या जैसे लानत हुई समूद पर। अब समूद की बात यहाँ क्यों की गई, क्योंकि समूद इलाके के एतबार से इनके पड़ोसी थे, ये भी अरब थे वो भी अरब थे, तो एक जगह के रहने वालों को अगर उस जगह की करीब की मिसाल दी दे तो ज्यादा समझ आती। फिर ये कि इनकी और उनकी ट्रेड्स कुछ मिलती जुलती थी, कुफर राहजनी डकैती वगैरह में एक जैसे ही थे, तो नस्लन भी अरब थे। ये भी इंसान की एक वीकनेस है कि अगर किसी और पर कोई तकलीफ आती है तो उसको उतनी महसूस नहीं होती। मसलन अगर आप सुनते हैं कि कोई फौत हो गया तब कहते हैं अच्छा हो गया, अल्लाह ताला उसकी बख्शिश करे, लेकिन अगर कोई खुदा न खास्ता घर के अंदर कोई फौत हो जाए तो क्या वही ऐसे ही कहेंगे, अच्छा कोई बात नहीं हो गया तो क्या करें, होना ही था इसको। नहीं, आप अपने आप को उससे निकाल नहीं सकते, आपकी जो एहसास की शिद्दत होती है वो कई दर्जे ज्यादा होती है।
इसी तरह अगर किसी और मुल्क पर कोई बर्बादी आती है, जो तबाही आती है, तो इंसान कहता है वो बेचारों को बड़ी मुश्किल पेश आ गई, बस एक वाजिबी रस्मी सी आप बात करते हैं। लेकिन अगर अपने मुल्क के ऊपर कोई ऐसी तकलीफ आ जाए तो इस कदर कंसर्न होते हैं। तो इसी वजह से अल्लाह ताला ने यहाँ पर मदियन वालों को कौम समूद की बात से समझाया, या इनको कौम समूद से तशबीह दी, क्योंकि वो उन्हीं के इलाके के लोग थे, करीब करीब के लोग। तो हम जैसे लोगों को समझने में ताकि मदद हो कि देखो उन पर क्या गुजरी, या जो लोग बाकी बचे थे कौम मदियन में से, उनके लिए एक इबरत का निशान रहे ये लोग। वलकद अरसलना मूसा बिआयातिना, और अलबत्ता तहकीक हमने मूसा अलैहिस्सलाम को अपने मोजज़ात के साथ भेजा। क्या थे? असा, यद बैजा वगैरह वगैरह। वो सुल्तान मुबीन, और खुली दलील के साथ। वो क्या थे? यानी अल्लाह का वो पैगाम जो उन्होंने दिया वो बहुत क्लियर और वाजे था, दलील वाला था, सबको समझ आने वाला था। किसके पास भेजा? इला फिरौन, फिरौन की तरफ। फिरौन कौन था? कदीम मिस्र में किब्तियों का बादशाह। वह मलाही, और उसके चीफ्स की तरफ, पैरोकारों की तरफ, फॉलोअर्स की तरफ। फत्तबा अमरा फिरौन, तो उन्होंने फिरौन के हुक्म की पैरवी की, और किसकी बात नहीं मानी? मूसा अलैहिस्सलाम की। वाह, क्यों? एक तरफ फिरौन और एक तरफ मूसा। फिरौन के पास दुनियावी जाहो जलाल और अजमत के सारे सामान हैं, मसलन उसका टाइटल, उसका ओहदा, अथॉरिटी, मालो मता, जेबो जीनत के सामान, इख्तदार, जाहो जलाल, उसके लश्कर, ये सब कुछ था। दूसरी तरफ मूसा, बनी इसराइल में से, गुलाम कौम में से, दुनियावी जाहो जलाल नहीं, दुनियावी रौनक नहीं, लेकिन उसके पास अल्लाह की तरफ से दिए हुए मुजजात हैं और क्लियर प्रूफ्स, वाजे बात, अल्लाह का पैगाम। अवाम अब देख रहे हैं, एक तरफ फिरौन और एक तरफ मूसा। दरबारी देख रहे हैं, एक तरफ फिरौन और एक तरफ मूसा। मूसा के पास अगर ये सच्चाई है, दलील है, मुजजात है, लेकिन दूसरी तरफ फिरौन की जो जाहरी शख्सियत और जाहरी हालत है वो उनको ज्यादा मरूब किए हुए थे, वो उससे ज्यादा मशहूर थे। तो उन्होंने क्या किया? मूसा की बात नहीं मानी, इसके बरक्स फिरौन की बात मान ली। फत्तबाउ अमर फिरौन, तो उन्होंने फिरौन के हुक्म की पैरवी की। क्यों? क्योंकि वो दुनियावी एतबार से बड़ा था। आज क्या होता है? आज लोग किसके पीछे चलते हैं, किसी बात मानते हैं? वो जिसके पास माल और दौलत हो, दुनियावी साजो सामान हो, दुनियावी ताकत की कोई भी चीज हो, उसकी बात ज्यादा फिर लोग सुनते हैं, क्योंकि लोग जाहिर परस्त होते हैं ना, जाहिरियत उनको मरूब करती है। और इसके बरक्स मूसा अलैहिस्सलाम, उनके पास इल्म है, नबुव्वत है, खानदान है, शराफत है, सब कुछ है, अखलाक है, किरदार है, जिस्मानी कुव्वत है, सब स्किल्स है उनके पास, लेकिन उनको कोई वैल्यू नहीं कर रहा, और खुसूसन इनके चीफ्स जो है। हालांकि क्या था हकीकत में? वमा अमरु फिरऔन बिरशीद, फिरऔन का हुक्म भलाई वाला न था, हिदायत वाला न था, बल्कि इसके बरक्स जहालत और गुमराही पर मबनी था। यानी मूसा एक तरफ बुला रहे हैं, फिरऔन एक तरफ बुला रहा है। अब जो लोग हैं बीच में, उनको या इधर जाना है या उधर जाना है, और वो जा रहे हैं किसकी तरफ? फिरऔन की तरफ। हालांकि फिरऔन की बात कोई समझदारी की बात ना थी, फिरऔन उनको कामयाबी की तरफ नहीं ले जा रहा था, बल्कि इसके बरक्स हलाकत की तरफ ले जा रहा था। क्योंकि दुनियावी ताकत कब तक फायदा देती है? जब तक इंसान जिंदा है। माल कब तक फायदा देगा? ओहदे कब तक फायदा देंगे? ये दुनियावी रौन के कब तक फायदे? जब तक आप जिंदा हैं। मरने के साथ इंसान खाली हाथ हो जाए, सब कुछ यही रह जाता, कुछ भी आगे नहीं ले जा सकता। फिर जब इंसान अल्लाह के हुजूर हाजिर होता है तो अल्लाह ताला ना शक्ल सूरत देखता है, ना डिग्रियां देखता है, ना माल देखता है, ना औलाद देखता है, ना घर देखता है, ना गाड़ी देखता, कुछ भी नहीं देखता। वो क्या देखता है? क्या लेकर आए? और अगर किसी के पास वो नहीं जो उसने मांगा है कि ये लेकर आना था,
तो बाकी कोई भी चीज काम की नहीं। यही बात यहाँ फिरौन के पास अगरचे बहुत दुनियावी जाह हो, जलाल, माल हो, दौलत, हर चीज थी, मगर हिदायत न थी। अल्लाह ताला फरमाया कि फिरौन के पास हिदायत वाली कोई बात न थी, फिर भी कौम ने फिरौन की बात मानी। अब हकीकत यह है कि जो शख्स दुनिया में जिसके साथ है, क़यामत के दिन भी उसी के साथ उठाया जाएगा। अल-मर्उ मा मन अहब्बा, जो लोग फिरौन के पैरोकार थे, क़यामत के दिन वो फिरौन के साथ उठाए जाएंगे। लिहाजा उनका अंजाम क्या होगा? अगली आयत में बताया, यक़दुमु क़ौमहु यौमल क़ियामा, वो अपनी कौम को लीड कर रहा होगा क़यामत के दिन, वो अपनी कौम की पेशवाई कर रहा होगा क़यामत के दिन, क़यामत के दिन वो उनके आगे आगे जा रहा होगा और उसके फॉलोअर्स उसके पीछे पीछे चल रहे होंगे। और आगे जाते जाते कहां जाएगा? फअउरदहुम नार, उन सबको आग में ले जा गिराएगा। औरदा का लफ्ज है ना विर्द से है, वारिद होने से। वबिसल विर्दुल मौरूद, और बदतरीन है उतरने की जगह जिसमें कोई उतरे। विर्द कहते हैं उतरने की जगह, पानी का घाट, पानी का वो हिस्सा या वो जगह जिसे कसदन तलाश करके हासिल किया गया, यानी इंसान खुद इंटेंशनली वहां जाए और वहां से पानी ले। तो कहने का मतलब ये है कि उतरने की वो जगह बहुत बुरी है जहां वो उतारे जाएंगे। क़यामत के दिन सारे लीडर्स अपने अपने झंडे पकड़कर अपने फॉलोअर्स को साथ लेकर चल रहे होंगे। मसला हदीस में आता है कि इमरुल कैस जाहिली शुअरा को लीड कर रहा होगा और उसके हाथ में उनका झंडा होगा, उन सबको अपने साथ आग में लेके जाएगा। मसला अगर कोई पोएट है तो जो लोग पोएट्री में उसके ट्रेंड्स को फॉलो कर रहे हैं वो उसके साथ होंगे, चाहे वो कहीं के भी हो। इसी तरह और बाकी चीजों में भी, तो इंसान को दुनिया में जरूर ये देखना चाहिए तो किसके पीछे जा रहे हैं, किसके तरीकों को इख्तियार कर रहे हैं, किससे मोहब्बत कर रहे हैं, किसकी कंपनी में रहने का उसको शौक है, कि क़यामत के दिन उन्हीं लोगों की कंपनी में उठेगा वो। तो जो लोग फिरौन के पैरोकार थे वो उसी के साथ होंगे और वो उनको आग में ले जाएगा और वो बदतरीन उतरने की जगह होगी, क्योंकि दुनिया की बड़ाई फिरौन के वहां काम नहीं आएगी। अल्लाह ताला ये नहीं कहेगा अच्छा फिरौन तुम्हारे तो लश्कर बहुत ज्यादा थे, तुम्हारी तो कुव्वत बहुत थी और तुमने तो ऐसी ऐसी तामीर और तरक्की की दुनिया में किसी ने नहीं की, लिहाजा तुम्हारे इन सारे कारनामों की वजह से तुम्हें छोड़ दिया जाता। नहीं, ऐसा नहीं होगा, क्योंकि अल्लाह को किसी से ये कारनामे नहीं चाहिए। अल्लाह को ये देखना है कि कौन उसका वफादार बन के ये रहा, कारनामे करे या ना करे। वो उतबे ही लाना, और वो पीछे लगाए गए इस दुनिया में भी लानत थी, यानी इस दुनिया में भी लानत उनका पीछा कर रही, अल्लाह की रहमत से महरूम हो गए, पानी में डूब गए। वो यौमल क़ियामा, और क़यामत के दिन, यानी दुनिया में भी उनका अंजाम अच्छा नहीं हुआ, दुनिया में लानत उनके पीछे लगी का मतलब क्या? दुनिया में रुस्वाई की मौत मरे, जलील और रुस्वा हुए। देखिए, अगर किसी के पास कुव्वत हो तो सबसे ज्यादा उसको किस चीज का हक होता है कि अपना दिफा कर सके, खुद को डिफेंड कर सके, या नहीं? कौन सी कौम ज्यादा कुव्वत वाली होती है, जिसका डिफेंस ज्यादा मजबूत होता है, जो अपने आप को डिफेंड कर सकती हर एतबार से, माली एतबार से या फौजी एतबार से या इंटेलेक्चुअल इन्वेजन को रिपल करती है और उसका शिकार नहीं होती। तो ऐसी कौम मजबूत होती है जिसके अपने आइडियाज होते हैं, जो अपने तरीकों पे होती है, प्रोएक्टिव तरीके से, ना कि पैसिव तरीके से दूसरों की नकाली कर करके। तो यहाँ भी क्या है कि क़यामत के दिन तो होगी ही रुसवाई, दुनिया में भी हो गई। क्यों? क्योंकि वो अपने आप को डिफेंड ना कर सकती। जब पानी की लहरें आई, पूरी कौम साथ थी फिरौन के, सब मिलके भी कोई बांध ना बांध सके कि हम ना डूबे। सिर्फ एक पानी के आगे वो लोग मजबूर हो गए, जलील हो गए, इतने बेबस और कमजोर लोग थे वो, हालांकि तादाद में लाखों थी। तो वही कौम जो खुश्की पर इतनी दनदना रही थी, जो अपने मुकाबल किसी को नहीं समझ रही थी, जब वो अल्लाह के कोड़े का शिकार हुई तो इस तरह डूबी कि कोई एक न बचा। बिसरफुल मरफूद, बदतरीन अतिया, बदतरीन इनाम जो इनाम में दिया गया, उनके हिस्से में क्या आया, उनको अपनी सारी मेहनत, तरक्की, कोशिश का सिला क्या मिला,
कौन सा अवार्ड मिला उनको, दुनिया में भी रुसवाई और आखिरत में भी। क्योंकि किसी भी इंसान या कौम की तरक्की या कामयाबी उसके अंजाम पर होती है, तो उसका अंजाम क्या हुआ। लेकिन एक शख्स अगर बड़े बड़े काम कर रहा है, पढ़ रहा है, बहुत सी मेहनत कर रहा है, सब कुछ कर रहा है, वो तो मींस है ना जिन्हें वो इख्तियार किए हुए। मसलन अगर कोई शख्स सीढ़ियां चढ़ रहा है, चढ़ रहा है, चढ़ रहा है, चढ़ रहा है, तो दो में से एक अंजाम को पहुंचेगा। मसलन एक ऊपर चढ़ जाए और दूसरा, अब अगर कोई देख रहा है कि कोई सीढ़ी चढ़ रहा है और ऊपर जा रहा है और ऊपर जा रहा है, मरूब हो रहा है कितना ऊंचा चला गया। और वो ऊंचा जाना जो है ये कोई बड़ी बात नहीं है, अगर वो मंजिल तक नहीं पहुंचा और वहां पहुंचने से पहले नीचे आ गया तो क्या देखा जाएगा कि अंजाम क्या हुआ उसका। तो फिरौन के साथ यही हुआ, दुनियावी एतबार से उसने बहुत सी सीढ़ियां चढ़ ली थी, माल और औलाद, इतना सरकश के दूसरी कौम के बेटों को जबा किए चले जा रहे, इतनी ताकत, कोई उसको उसके जुल्म से रोक नहीं पाता, लेकिन अपने आप को पानी की लहर से नहीं बचा सका। तो ये जो बदतरीन अंजाम है ये बायस इबरत है। इसीलिए वो दुआ हम सबको मांगनी चाहिए कि अल्लाहुम्मा अहसिन आकिबतना फिल उमूरी कुल्ली, अल्लाह हमारा अंजाम या खात्मा हर मामले में अच्छा करना। क्योंकि इन्नमल आमालु बिखवातीमिहा, आमाल का दारोमदार उनके खात्मे पर है। ये खात्मा कहाँ हुआ, इसीलिए आप दुआ मांगते थे रब्बना ला तुज़िग कुलूबना बादा इज़ हदैतना, कि अल्लाह हमारे दिलों को टेढ़ा न करना इसके बाद कि तूने हिदायत दे दी। कभी इस पर खुश ना हो जाए कि हमने इतने अच्छे काम कर लिए तो शायद आइंदा भी ऐसा ही रहेगा। कोई पता नहीं कब इंसान के साथ क्या हो जाए और वो उससे फिर जाए। तो हर आन डरते रहना चाहिए और आजजी और हम्बलनेस और शुक्रगुजारी के साथ जिंदगी बसर करनी चाहिए। तो अल्लाह ताला उनका अंजाम दिखा रहा है कि दुनिया में भी सारी नेमतों से महरूम हो गए, रहमतों से महरूम हो गए, जो कुछ उन्होंने बनाया था उनसे छिन गया, और उन्हें क्या क्या इनाम मिला, बदतरीन इनाम जो किसी को दिया जाए। ذلك من انباء القرى, ये बस्तियों की खबरों में से, ये जो हम वाकयात आपको पढ़ के सुनाते हैं ये मुख्तलिफ बस्तियों की खबरें न्यूज है। और नबा कहते हैं हकीकी खबर को, नकुस्सुहु अलैका, जिसे हम आप पर बयान कर रहे हैं, हम आपको सुना रहे हैं। मिन्हा कायमुन, इनमें से कुछ तो कायम है, वो हसीद और कुछ तहस नहस हो गई, कट गई। हसीद कहते हैं कटी हुई खेती को, तबाह बर्बाद हो गई। इसे अगर खेत काट दिया जाए ना तो उसका चूरा जो है इधर उधर बिखरा होता है, हवाएं उड़े ली फिरती। इसी तरह जब कोई बस्ती तबाह हो जाती है ना तो उसका भी सारा जो डबरी होती है वो भी इसी तरह नजर आती है, जैसे कोई चीज काट के रख दी गई है। अल्लाह ताला फरमाते हैं कि जिन भी बस्तियों के जिक्र हमने आपके सामने किए हैं इनमें से कुछ के आसार कायम हैं, नजर आते हैं, और कुछ बिल्कुल सफा हस्ती समझ गए, जैसे कौम नूह, कौम हूद, ये क्या है, तहस नहस हो गई। और फिर फिरौन की कौम खुद तो चली गई लेकिन उनकी बस्तियां कायम हैं, उनके आसार बाकी हैं, उनके कुछ के तो आसार भी चले गए। वमा ज़लमनाहुम, हमने उन पर जुल्म नहीं किया। ये बज़ाहिर तो ऐसा लगता है ना कि इतनी मेहनत करने वालों के साथ ये कर दिया गया, इतनी मेहनतों से उन्होंने इतने बड़े बड़े घर बनाए और इतनी बड़ी बड़ी तामीर और तरक्की की, अहराम बनाए, और क्या कुछ था उनके पास, और उनके साथ ये सलूक, ऐसा लगता है ना जैसे ज़ालिमाना बात है। लेकिन हकीकत यह है कि वो उनकी अपनी बदअमली का नतीजा था, जुल्म नहीं था। वमा जलम ना हो, हमने उनको जुल्म नहीं किया कि उन्हें मिटा के, बोला कि जलम हूं अनफुसहुम, उन्होंने अपनी जानों पर खुद जुल्म किया था शिर्क और गुमराही की वजह से। फमा अगनत अनहुम आलिहतुहुम, तो उनके इलाह उनके कुछ काम ना आए, जो शिर्क वो करते थे और अल्लाह को छोड़कर उन्होंने जो दूसरों को खुदा बना रखा था वो उनको ना बचा सके। अल्लती यदून मिन दूनिल्लाह, जिनको वो अल्लाह को छोड़ के पुकारते, कैसे काम नहीं आए, मिन शैइन, कुछ भी इसी तरह जर्रा बराबर भी कोई फायदा ना दे सके, क्योंकि वो तो थे ही कुछ नहीं, वो क्या फायदा देते, वो तो बस उनका अपना एक गुमान था जिनको उन्होंने खुदा समझ रखा। लम्मा जा अमरु रब्बिक, जब तेरे रब का फैसला आ गया, तेरे रब का हुक्म जब आ गया तो कोई चीज काम ना आई उनके। वमा जादूहुम गैर तत्बीब,
और न उन्होंने इजाफा किया उनको सिवाय हलाकत के। और तकबीब कहते हैं खसारे में रहना, मुसलसल हलाकत और तबाही। इसी से लफ्ज निकला है तब, तो तब ता बाबा और तकबीब उसी से मुसलसल हलाकत में रहना, यानी उनकी हलाकत और तबाही में दिन ब दिन इजाफा ही हो रहा है, उनकी सजा बढ़ती ही जा रही है, उसमें कमी ना होगी। और ये किन के साथ हुआ? जालिमों की पैरवी करने वालों के साथ। जालिमों के साथ तो हुआ ही, उनके पैरोकारों के साथ भी यही हुआ। तो उनकी पैरवी की वजह से ये लोग दुनिया और आखिरत में नाकामी से दो चार हुए। हम सब के लिए इसमें बहुत बड़ा सबक है, और वो ये कि इंसान आंखें बंद करके न जिए, दुनिया जो चाहे करे वो ये देखे कि सही चीज क्या है और मुझे किस रास्ते पर चलना है, चाहे उसमें नुकसान भी क्यों ना हो। देखो वक्ती नुकसान है, इंसान दुनिया का नुकसान करके अगर आखिरत के नुकसान से बच गए तो ये दरअसल कामयाबी है, नुकसान नहीं। लेकिन अगर आखिरत का नुकसान करके दुनिया में वक्ती फायदा हासिल करे तो ये बहुत बड़ा खसारा है। अल्लाह ताला हम सबको इससे महफूज रखे।
لله رب العالمين سبحانك اللهم وبحمدك نشهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك ونتوب إليك السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.